अगर तो इस सर्दी के माहौल को देखें, आज की ठंड को देखें तो कोई भी काम करने को प्यारे दोस्तों दिल नहीं कर रहा। लेकिन अगर अपनी बाइक की बात आ जाए तो फिर ये सारी ठंड वंड जो है खत्म करनी पड़ती है। ठीक है जी, अभी मैंने अपनी बाइक वॉश करवाई है जी। ठीक है जी, सारी A to Z बेहतरीन किस्म की वॉशिंग हो गई है। अब इसे जरा कपड़ा मारेंगे। ये कैट ने अपनी करतूत दिखाई है जी, बिल्ली ने सीट के ऊपर चढ़ के। ठीक है जी, अब इसको अच्छे से साफ करते हैं, पानी को खुश्क करते हैं। आज माशाल्लाह धूप भी, तो धूप को देख के तो बिल्कुल दिल खुश और गार्डन गार्डन हो गया है, क्योंकि कितना प्यारा मौसम बना, मजेदार धूप निकली है। जब थोड़ी सी धूप भी साथ साथ सेकेंगे, इसको थोड़ा सा साफ भी करेंगे। और आज दो तीन चीजें इस बाइक में और हैं। आज इसका जो है यहाँ पे ब्लैक कलर टचिंग होने वाला, आज इसको जगह जगह से पूरा इसका पेंट करेंगे जहां जहां से उतरा हुआ है। उसके बाद ये जो जंग लगा हुआ है, आज इसको जंग को भी क्लियर करेंगे। फिर तो चलो जरा धूप भी निकली है, धूप का मजा भी लेते हैं, अपना काम भी स्टार्ट करते हैं। निकली है जी, और अल्लाह पाक का शुक्र है कि इस मुल्क में ये खासियत पाई जाती है कि हमें मौसम मिलते हैं इस चीज को लेकर। लो जी दोस्तों, एकदम से निज़ाम चौकस हो गया जी। जहाँ जहाँ से पेंट उतरा था ने उसको कवर कर दिया। ठीक है जी, ये है अपनी GS 150 2018 मॉडल। तो अब इसका जो सिलेंसर पे जंग लगा है, अब उसको स्प्रे करेंगे। अगर हो जाए तो बड़ी मज़े की बात है जी। जी नहीं जनाब, ये वैसा का वैसा ही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ठीक है जी, तो खैर ये आप देख सकते हैं जी वायर को एंटी रस्ट। तो ये तो अपने पैसे ज़ाया, क्योंकि जिस परफॉर्म के लिए हम इसको लेकर आए थे वो नहीं हुआ। वाह, जबरदस्त, माशाल्लाह, गुड परफॉर्म जी। ये ठीक है जी, पिंक रोज, ये ठीक है यार। नई सीट बनवाए अभी तकरीबन मेरा ख्याल है कि 2 से 3 हफ्ते हो गए हैं यार। और ये बिल्ली का सत्यानाश हो जाए, इसने देखी क्या हालत कर दी है, सारे पंजे मार मार के। चलो जी ठीक है, अपनी शहजादी रेडी है टूर के लिए। ठीक है जी, तो गाइज मेरा ख्याल है, मेरा कहना यह है कि जो चीज़ रखी हो उससे प्यार करना चाहिए, उसकी साफ सुथराई रखनी चाहिए, क्योंकि वो आपने इस्तेमाल करनी है। जितना उसकी हिफाजत करेंगे उतनी ही वो ठीक रहेगी। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। चल। तो अभी आज की वीडियो बस इतनी ही थी, आपको दिखाना था बाइक का मेंटेनेंस, बाइक की रिपेयरिंग, और बाइक और पॉलिश वगैरह भी हो गई माशाल्लाह।
ठीक हो गया जी। चल मेरे दोस्त, A1 ओके हो गया माशाल्लाह। आज मैंने सोचा कि फारिग टाइम बैठने से बेहतर ये है कि अपनी बाइक को बहुत दिनों के बाद आज मैंने इतनी तवज्जो दी है, क्योंकि टाइम ही नहीं मिलता था, ऊपर से धूप नहीं निकलती थी, सर्विस करवाने को दिल नहीं करता था, सर्विस भी हो गई। ठीक है, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं।